आज हम आपको बताएंगे कुत्तों के रात में रोने के कई कारण होते हैं। प्रचलित मान्यताओं के मुताबिक कुत्तों को किसी अनहोनी का आभास पहले ही हो जाता है, इसलिए वे रात में रोने लगते हैं। अक्सर गांव कस्बों में जब कुत्ते किसी के बाहर बैठकर रोना शुरू कर देते हैं तो उसमें रहने वाले लोग चिंतित होने लगते हैं। अमूमन रात में कुत्तों के रोने को नकारात्मक संकेतों के तौर पर ही लिया जाता है। प्रचलित मान्यताओं के इतर कुत्तों के रात में रोने की वजह तबीयत खराब होना या चोट लगना भी हो सकता है।